हेलो फ्रेंड्स, माय नेम इज़ फैज़ आलम। मैंने कुछ शायरियाँ लिखी है। आई होप कि आप लोगों को पसंद आए। शुरुआत मैं एक सैड शायरी से ही करूँगा, तो ज़रा गौर फरमाइए। अर्ज़ कर रहा हूँ कि ज़रा सी तकलीफ़ों से मेरा सामना क्या हुआ, कि ज़रा सी तकलीफ़ों से मेरा सामना क्या हुआ, मुझे मालूम हुआ मेरी इन आँखों में समंदर भी है। कि ज़रा सी तकलीफ़ों से मेरा सामना क्या हुआ, मुझे मालूम हुआ मेरी इन आँखों में समंदर भी है। और एक शेर सुनिए कि मैं खुददार रहा हूँ हमेशा से, मैं खुददार रहा हूँ हमेशा से, लेकिन मैं खुददार रहा हूँ हमेशा से, लेकिन मेरी खुददारी मुझे हर वक्त सज़ा देती है। मैं खुददार रहा हूँ हमेशा से, लेकिन मेरी खुददारी मुझे हर वक्त सज़ा देती है। और एक शेर सुनिए कि मेरे पैरों के ज़ख्मों से अंदाज़ा लगा लो, कि मेरे पैरों के ज़ख्मों से अंदाज़ा लगा लो कि मेरी राह में कांटे बहुत बिछाए गए थे। कि मेरे पैरों के ज़ख्मों से अंदाज़ा लगा लो कि मेरी राह में कांटे बहुत बिछाए गए थे। शुक्रिया। और ये दो शेर मैंने अपने मुल्क के लिए लिखे हैं, हिंदुस्तान के लिए। तो अर्ज़ कर रहा हूँ, ज़रा गौर फरमाइए। ये शेर देखिएगा कि मेरी मुल्क से वफादारी को मेरी आन लिखना, कि मेरी मुल्क से वफादारी को मेरी आन लिखना, मैं रहूँ ना रहूँ मेरा मुल्क मेरी शान लिखना। कि मेरी मुल्क से वफादारी को मेरी आन लिखना, मैं रहूँ ना रहूँ मेरा मुल्क मेरी शान लिखना। और अपनी जान देकर भी इस मुल्क की हिफाजत कर जाऊँगा, और अपनी जान देकर भी इस मुल्क की हिफाजत कर जाऊँगा। तुम बस मुझे मुल्क का एक वफादार इंसान लिखना। अपनी जान देकर भी इस मुल्क की हिफाजत कर जाऊँगा, तुम बस मुझे मुल्क का वफादार इंसान लिखना। और एक शेर अपने मुल्क के लिए, हिंदुस्तान के लिए, कि मेरे कफन पे तुम शहीदे जान लिखना, मेरे कफन पे तुम शहीदे जान लिखना, जनाजे पे मेरे मुल्क का निगहबान लिखना। कि मेरे कफन पे तुम शहीदे जान लिखना, जनाजे पे मेरे मुल्क का निगहबान लिखना। और गर लहू मेरा काफ़ी ना हुआ लिखने को, गर लहू मेरा काफ़ी ना हुआ लिखने को, तो कब्र पे मेरी मेरे लहू से बस हिंदुस्तान लिखना। अगर लहू मेरा ये काफ़ी ना हुआ लिखने को, तो कब्र पे मेरी मेरे लहू से बस हिंदुस्तान लिखना। और दो शायरियाँ मैंने बेवफाई के ऊपर भी लिखी हैं। तो अर्ज़ कर रहा हूँ, सुनिए कि ज़िंदगी में उसे खुश देखना है, ज़िंदगी में उसे खुश देखना है, इसलिए अपनी खुशियों को कुर्बान कर चुका हूँ। ज़िंदगी में उसे खुश देखना है, इसलिए अपनी खुशियों को कुर्बान कर चुका हूँ। और उसे याद करके अभी मैं क्या कर लूँगा, और उसे याद करके अभी मैं क्या कर लूँगा, उसे याद करके अभी मैं क्या कर लूँगा, इसलिए अपनी ज़िंदगी से उसे अनजान कर चुका। तो उसे याद करके अब मैं क्या कर लूँगा, इसलिए अपनी ज़िंदगी से उसे अनजान कर चुका है। और एक शेर देखिएगा कि हर वक्त मुझे देख कर वो मुस्कुराती रही, कि हर वक्त मुझे देख कर वो मुस्कुराती रही, हर वक्त मुझे देख कर वो मुस्कुराती रही। दिल बहलता रहा मेरा जैसे जैसे वो पास आती रही। क्या बात है। दिल बहलता रहा मेरा जैसे जैसे वो पास आती रही, और नाजुक से
दिलों से खेलने का कारोबार था उसका। नाजुक से दिलों से खेलने का कारोबार था उसका। मैं बेखबर झूठी मोहब्बत में गिरता रहा और वो गिराती रही। तो नाजुक से दिलों से खेलने का कारोबार था उसका। मैं बेखबर झूठी मोहब्बत में गिरता रहा और वो गिराती रही। शुक्रिया। और एक शेर मैंने अपने पेरेंट्स के लिए लिखा है, अपने माँ बाप के लिए, तो वो भी अर्ज कर रहा हूँ। ये शेर देखिएगा कि हारने की आदत तो नहीं मुझे, कि हारने की आदत तो नहीं मुझे, लेकिन हारने की आदत तो नहीं मुझे, लेकिन माँ बाप से हारने में मुझे मज़ा बड़ा आता है। क्या बात है। कि हारने की आदत तो नहीं मुझे, लेकिन माँ बाप से हारने में मुझे मज़ा बड़ा आता है। और ये आखिर में दो शेर, ये मेरा तारुफ ही समझ लीजिए। असल में तारुफ तो पहले किया जाता है, लेकिन मैं आखिर में कर रहा हूँ। तो ये शेर सुनिएगा कि किसी के आगे पीछे घूमने की ज़रूरत नहीं मुझे, किसी के आगे पीछे घूमने की ज़रूरत नहीं मुझे। मैंने अपने ज़िंदगी में खुद के बलबूते पे बढ़ने का शौक़ रखा है। कि किसी के आगे पीछे घूमने की ज़रूरत नहीं मुझे, मैंने अपनी ज़िंदगी में अपने बलबूते पे बढ़ने का शौक़ रखा है। और एक शेर सुनिएगा कि तुम्हारी बेरुखी से मुझे क्या पाना है, कि तुम्हारी बेरुखी से मुझे क्या पाना है। बदनाम करते हो बेखौफ करो, कि तुम्हारी बेरुखी से मुझे क्या पाना है। बदनाम करते हो बेखौफ करो, मुझे बदनाम भी सरेआम होना है। क्या बात है। तुम्हारी बेरुखी से मुझे क्या पाना है। बदनाम करते हो बेखौफ करो, मुझे बदनाम भी सरेआम होना है। शुक्रिया।